ये है ब्लैकी और ये हर रोज़ हमारे घर में आता है रात को खाना खाने के लिए। रात को खाना खाता है ये, फिर हमारे घर के बाहर मैट पे सोता है और फिर सुबह होते ही ये गायब हो जाता है। तो ये इसका डेली का रूटीन है, इससे रोज़ आना है और रोज़ खाना खा के चले जाना है और कुछ नहीं। और हम इसका हर तरह से ध्यान रखते हैं। इसका अगर ये बीमार होता है तो उसको मेडिसिन देते हैं। और ये किसकी बहन भी थी लेकिन उसकी डेथ हो गई। लेकिन इसका मतलब ये 3 साल का हो गया है